हे देवी गंगे, तुम देवगण की ईश्वरी हो। हे भगवती, तुम त्रिभुवन को तारने वाली, विमल और तरल तरंगमयी तथा शंकर के मस्तक पर विहार करने वाली हो। हे माता, तुम्हारे चरण कमलों में सदा मेरी मति लगी रहे। हे भागीरथी, तुम समस्त प्राणियों को सुख प्रदान करती हो। हे माता, वेद और शास्त्र में तुम्हारे जल का माहात्म्य वर्णित भी है। मैं तुम्हारी महिमा को नहीं जानता। हे दयामयी, मुझ अज्ञानी की रक्षा करो। हे गंगे, तुम श्री हरि के चरणों की चरणोदकमयी नदी हो। हे देवी, तुम्हारी तरंगे हिम, चंद्रमा और मोती के समान सफेद हैं। तुम मेरे पापों का भार दूर कर दो और कृपा करके मुझे भवसागर के पार कर दो। हे देवी, जिसने तुम्हारा जल ग्रहण कर लिया उसने निश्चित ही परम पद पा लिया। हे माता गंगे, जो तुम्हारी भक्ति करता है उसको यमराज भी नहीं देख सकते, अर्थात तुम्हारे भक्तगण यमपुरी में न जाकर बैकुंठ में जाते हैं। हे पतित जनों का उद्धार करने वाली जहनु कुमारी गंगे, तुम्हारी तरंगे गिरिराज हिमालय को भी खंडित कर देती है और बहती हुई सुशोभित होती है। तुम भीष्म की जननी और जहनु मुनि की कन्या हो। पतित पावनी होने से तुम त्रिभुवन में धन्य हो। हे माता, तुम इस लोक में कल्पलता की भांति फल प्रदान करने वाली हो। तुम्हें जो प्रणाम करता है वह कभी शोक में नहीं पड़ता। हे गंगे, मानिनी वनिता के जैसे चंचल कटाक्ष वाली तुम समुद्र के साथ विहार करती हो। हे गंगे, जिसने तुम्हारे जल में स्नान कर लिया वह फिर से मातृ गर्भ में प्रवेश नहीं करता। हे जाह्नवी, तुम भक्तों को नरक जाने से बचाती हो और उनके पापों को हर लेती हो। तुम्हारा महात्म्य अतीव उच्च है। हे करुणा कटाक्ष वाली जहनुपुत्री गंगे, मेरे अपावन अंगों पर अपनी पावन तरंगों से उल्लसित होने वाली, तुम्हारी जय हो जय हो। तुम्हारे चरण इंद्र के मुकुटमणि से प्रदीप्त हैं। तुम सबको सुख और शुभ देने वाली हो और अपने सेवक को आश्रय प्रदान करती हो। हे भगवती, तुम मेरे रोग, शोक, पाप, ताप और कुमति का हरण कर ले। तुम त्रिभुवन की सार और वसुधा का हार हो। हे देवी, इस संसार में तुम ही मेरी एकमात्र गति हो। हे दुखियों की वंदना देवी गंगे, तुम अलकापुरी को आनंद प्रदान करने वाली और परमानंदमयी हो। तुम मुझ पर कृपा करो। हे माता, जो तुम्हारे तट के समीप वास करता है मानो वह बैकुंठ में ही वास करता है। हे देवी, तुम्हारे जल में कच्छप या फिर मछली बनकर रहना अच्छा है। तुम्हारे तीर पर दुबला पतला गिरगिट बनकर रहना अच्छा है, या अति मलिन दीन चांडाल कुल में जन्म ग्रहण कर रहना अच्छा है, परंतु तुमसे दूर कुलीन नरपति होकर रहना अच्छा नहीं। हे देवी, तुम त्रिभुवन की ईश्वरी हो। तुम धन्य और पावन हो, जलमयी मुनिवर की कन्या हो। जो प्रतिदिन इस गंगा स्तोत्र का पाठ करता है वह संसार में निश्चय ही जय लाभ कर सकता है। जिनके हृदय में गंगा के प्रति अचल भक्ति है वे सदा ही आनंद और मुक्ति लाभ करते हैं। यह स्तुति परमानंदमयी और सुललित पदावली से युक्त, मधुर और कमनीय है। इस असार संसार में उक्त गंगा स्तोत्र ही निर्मल सारवान पदार्थ है। यह भक्तों को अभिलषित फल प्रदान करता है। शंकर के सेवक शंकराचार्य कृत इस स्तोत्र को जो पढ़ता है वह सुखी होता है। इस प्रकार यह स्तोत्र समाप्त हुआ।